पहले असेस करोगे, जैसे नमाज में सलाम फेर के सलाम फेरो, ये मैक्सिमम है, ठीक है, इससे आगे नहीं फेर पा रहा ये सलाम, इतना ही है। इस तरफ फिर भी बेहतर है, लेकिन इस तरफ कम है। करें दोबारा उस तरफ। तो इस पेन ट्रेवल नहीं कर रहा, अगर पेन बाजुओं की तरफ नहीं आ रहा, अगर पेन पीछे सर की तरफ नहीं जा रहा, तो फिर आप मैनिपुलेट कर सकते हो। अगर पेन जा रहा है तो इसका क्या मतलब है, नर्व नर्व कंप्रेस हुई हुई है, ठीक है, तो उस केस में आप नहीं करोगे, ठीक है। आप ट्रैक्शन देते हो, अगर पेशेंट कह रहा है कि मेरे हाथ नम फील हो रहे हैं, आप जैसी ट्रैक्शन दोगे ना, तो उसी वक्त पेशेंट बताएगा कि अब मेरे हाथ हल्के होने लग गए हैं, अब जो नमनेस थी वो कम होने लगी, इसका मतलब है कि वो कंप्रेशन ही था। तो लेकिन उस केस में आपने नहीं देनी मैनिपुलेशन,